ପଞ୍ଜଲି ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ବିଟ ବରାବର ମାନେ ପ୍ଲସ 3 4th ସେମିଷ୍ଟାର ଇଲେକ୍ଟିଭ ହିଷ୍ଟ୍ରି ଯୋ ରହିଛି ତାର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ କୋଲା ପେ ଯୋଛୁ ଠିକ ଅଛି ତ ଲାଇକ ଓ ଶେୟାର କରିବା ପାଇଁ ଜମାର ଭୁଲିବ ନାହିଁ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ ରୁ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ ଲାଇକ ଓ ଶେୟାର ହେବା ଦରକାର ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲ ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ତି ହେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିକି ରଖିଥିବେ ଏଇ ଟାଇପ୍ ର ଭିଡିଓ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଆପଣ ହିଁ ପାଇପାରିବେ ଠିକ ଅଛି ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଡେରି ନ କରିକି ଆମେ ମାନେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଆଜିର କ୍ୱେଶ୍ଚନ ନମ୍ବର 1 କୁ ଆଉ ଆମର ଟେଲିଗ୍ରାମ ଚ୍ୟାନେଲ ରେ ଜଏନ ହେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତ ଟେଲିଗ୍ରାମ ଚ୍ୟାନେଲ ର ଲିଙ୍କ ଭିଡିଓ ତଳେ ବଟେ ମିଳିଯିବ ଠିକ ଅଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ ନମ୍ବର 1 ଆମକୁ ପଚାଇଛି ୟୁରୋପରେ ସାମ୍ରାଜ୍ୟବାଦରୁ ପୁଞ୍ଜିବାଦକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଟିପ୍ପଣୀ ଲେଖ ବୋଲି ପଚାରିଛି ଠିକ ଅଛି ୟୁରୋପରେ ସାମନ୍ତବାଦରୁ ପୁଞ୍ଜିବାଦକୁ ଯେଉଁ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇଥିଲା ତାର ଟିପ୍ପଣୀ ଲେଖ ବୋଲି ପଚାରିଛି ତ ବାଣିଜ୍ୟିକ ବିପ୍ଳବ ସାମ୍ରାଜ୍ୟବାଦରୁ ପୁଞ୍ଜିବାଦକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନକୁ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରେ କ'ଣ ବାଣିଜ୍ୟିକ ବିପ୍ଳବ ବାଣିଜ୍ୟିକ ବିପ୍ଳବ ସାମନ୍ତବାଦରୁ ପୁଞ୍ଜିବାଦକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନକୁ ବହୁତ ହିଁ ଭଲ ଭାବରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରେ ବୃହତ ବ୍ୟବସାୟିକ ଉଦ୍ୟୋଗ ବୃହତ ପୁଞ୍ଜି ବିନିଯୋଗ ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ଏବଂ ବୀମା ପ୍ରଣାଳୀ ଏବଂ ସମୁଦ୍ରର ଦୂରତ୍ୱରେ ଟେକ୍ନୋଲୋଜିକାଲ ଇନୋଭେସନ୍ସ ସମସ୍ତ ବିଷୟକୁ ସୂଚିତ କରେ ଯେ ବାଣିଜ୍ୟିକ କାର୍ଯ୍ୟକଳାପ ଗୋଟିଏ ଅତ୍ୟାଧୁନିକ ସ୍ତରରେ ପହଞ୍ଚିଛି ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ପଚାରିଛି ସାମନ୍ତବାଦରୁ ପୁଞ୍ଜିବାଦକୁ ଯିବାର ପର୍ଯ୍ୟାୟ କ'ଣ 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 ପର୍ଯ୍ୟାୟ ରହିଥିଲା ତ ସାମନ୍ତବାଦରୁ ପୁଞ୍ଜିବାଦୀ ମୂଳକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରି ତିନୋଟି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ବିଷୟ ଉପରେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଆରୋପ କରିଥିଲେ ତ ସେହି ତିନୋଟି ହେଉଛି ଚତୁର୍ଦ୍ଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ସାମ୍ରାଜ୍ୟବାଦ ସଙ୍କଟ ଷୋଳଶ ଆଉ ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀର ଶେଷ ଭାଗରେ ପୁଞ୍ଜିବାଦର ଆରମ୍ଭ ଆଉ ଅଷ୍ଟାଦଶ ଏବଂ ଉନବିଂଶ ଶତାବ୍ଦୀର ପ୍ରାରମ୍ଭରେ ଶିଳ୍ପ ବିପ୍ଳବ ତ ଏଇ ତିନୋଟି ହେଉଛି ପର୍ଯ୍ୟାୟ ସାମନ୍ତବାଦରୁ ପୁଞ୍ଜିବାଦକୁ ଯିବାର ପର୍ଯ୍ୟାୟ କ'ଣ କ'ଣ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ସାମନ୍ତବାଦ ସଙ୍କଟ ହୋଇଗଲା ତାପରେ ଆଉ କ'ଣ ରହିଛି ପୁଞ୍ଜିବାଦର ଆରମ୍ଭ ହୋଇଗଲା ତାପରେ ଶିଳ୍ପ ବିପ୍ଳବ ତ ସାମନ୍ତବାଦ ସଙ୍କଟ ପୁଞ୍ଜିବାଦର ଆରମ୍ଭ ଶିଳ୍ପ ବିପ୍ଳବ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଅଟେ ୟୁରୋପରେ ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀର ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ କ'ଣ ଥିଲା ବୋଲି ପଚାରିଛି ତ ମନେ ରଖିବ ତିରିଶ ବର୍ଷର ଯୁଦ୍ଧ ଗୋଟିଏ ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀର ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ ମୁଖ୍ୟତଃ କେନ୍ଦ୍ରୀୟ ୟୁରୋପରେ ହୋଇଥିଲା ଏହା ମାନବ ଇତିହାସର ସବୁଠାରୁ ଲମ୍ବା ଏବଂ ଅତି ନିଷ୍ଠୁର ଯୁଦ୍ଧ ମଧ୍ୟରୁ ଗୋଟିଏ ହୋଇ ରହିଆସିଛି ବହୁତ ହିଁ ବଡ଼ ଯୁଦ୍ଧ ହୋଇଥିଲା ଯେଉଁଥିରେ ସାମରିକ ଯୁଦ୍ଧ ତଥା ବିବାଦ କାରଣରୁ ଦୁର୍ଭିକ୍ଷ ଏବଂ ରୋଗରେ 8 ମିଲିୟନରୁ ଅଧିକ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି ତିରିଶ ବର୍ଷର ଯୁଦ୍ଧ ଯେ ହୋଇଥିଲା ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀର ଗୋଟିଏ ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ ୟୁରୋପରେ ଏଇଟା ହୋଇଥିଲା ଆଉ ଇତିହାସର ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ ଆଉ ଅତି ନିଷ୍ଠୁର ଯୁଦ୍ଧ ହେଉଛି ତିରିଶ ବର୍ଷର ଯୁଦ୍ଧ ତିରିଶ ବର୍ଷ ହୋଇଥିଲା ଏଇ ଯୁଦ୍ଧଟା ଠିକ ଅଛି କେତେ ଲୋକ ରୋଗରେ ଆହତ ହୋଇଥିଲେ 8 ମିଲିୟନରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ଠିକ ଅଛି ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ପଚାରିଛି ଷୋଳଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ୟୁରୋପରେ ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ ଏବଂ ଯୁଦ୍ଧ କ'ଣ ଥିଲା ବୋଲି ପଚାରିଛି ଷୋଳଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ୟୁରୋପରେ ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ ଆଉ ଯୁଦ୍ଧ କ'ଣ ଥିଲା ବୋଲି ପଚାରିଛି ଠିକ ଅଛି ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ ଆନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ଯୁଦ୍ଧ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସ୍ମାଲ କାଲଡିକ୍ ଯୁଦ୍ଧ କେବେ ହୋଇଥିଲା ସ୍ମାଲ କାଲଡିକ୍ ଯୁଦ୍ଧ 1546-47 ହୋଇଥିଲା 80 ବର୍ଷର ଯୁଦ୍ଧ କେବେ ହୋଇଥିଲା 1568-1648 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ହୋଇଥିଲା ଆଉ ଫରାସୀ ଧର୍ମ ଯୁଦ୍ଧ କେବେ ହୋଇଥିଲା 1562-1598 ଆଉ 30 ବର୍ଷର ଯୁଦ୍ଧ 1618-1648 ମଧ୍ୟରେ ଏଇଟା ହୋଇଥିଲା ଠିକ ଅଛି ତ ଏହାର କାରଣ ହେଉଛି ଧାର୍ମିକ ପାର୍ଥକ୍ୟରେ ମୂଳ ଥିଲା ଏଇ କାରଣ ଆମକୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ପଚାରିବ ଷୋଳଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ୟୁରୋପରେ ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ ଆଉ ଯୁଦ୍ଧ କ'ଣ ଥିଲା ବୋଲି ପଚାରିଛି ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ ଆନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ଯୁଦ୍ଧଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି କେଉଁ ଯୁଦ୍ଧ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ହୋଇଥିଲା ସ୍ମାଲ କାଲଡିକ୍ ଯୁଦ୍ଧ 80 ବର୍ଷର ଯୁଦ୍ଧ ତାପରେ ଫରାସୀ ଧର୍ମ ଯୁଦ୍ଧ 30 ବର୍ଷ ଯୁଦ୍ଧ ହୋଇଥିଲା ଠିକ ଅଛି ଯାହାର କାରଣ ଧାର୍ମିକ ପାର୍ଥକ୍ୟରେ ଏଇଟା ଥିଲା ଠିକ ଅଛି ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ପଚାରିଛି ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ କେଉଁ ଯୁଦ୍ଧ ହୋଇଥିଲା ବୋଲି ପଚାରିଛି ଠିକ ଅଛି କେଉଁ ଯୁଦ୍ଧ ହୋଇଥିଲା ଅଶାନ୍ତ ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀ ପୁରା ଅଶାନ୍ତ ଥିଲା ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀଟା ଠିକ ଅଛି ତ କେଉଁ ଯୁଦ୍ଧ ହୋଇଥିଲା ଗୃହ ଯୁଦ୍ଧ କେବେ ହୋଇଥିଲା ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀରେ ହୋଇଥିଲା ତ ଅଶାନ୍ତ ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀ ଗୃହ ଯୁଦ୍ଧ ପୁନଃ ହତ୍ୟା ପୁନରୁଦ୍ଧାର ଏବଂ ଗୌରବମୟ ବିପ୍ଳବ ସପ୍ତଦଶ ଶତାବ୍ଦୀ ଇଂଲଣ୍ଡରେ ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ରାଜନୈତିକ ଏବଂ ସାମାଜିକ ଅଶାନ୍ତିର ସମୟ ଥିଲା ଯାହା ଗୃହଯୁଦ୍ଧ ଏବଂ ହତ୍ୟାକାଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ଏଇଟା ଚିହ୍ନିତ ହୋଇଥିଲା ଠିକ ଅଛି ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ପଚାରିଛି ୟୁରୋପରେ ମୁଖ୍ୟ ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ କ'ଣ ଥିଲା ବୋଲି ପଚାରିଛି ୟୁରୋପରେ ମୁଖ୍ୟ ଧାର୍ମିକ ବିବାଦ ହେଉଛି ପ୍ରୋଟେଷ୍ଟାଣ୍ଟ ସଂସ୍କାର ଠିକ ଅଛି 1557-1648 ମଧ୍ୟରେ ହୋଇଥିଲା ପ୍ରୋଟେଷ୍ଟାଣ୍ଟ ସଂସ୍କାର ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ପଚାରିଛି
राजा प्रथम चार्ल्स को मृत्युदंड विचार पाई केते जन सभ्य विशिष्ट गोटे कमिशन गठित होता आउ यार चेयरमैन किए थे पचारे राजा प्रथम चार्ल्स को मृत्युदंड विचार पाई 135 जनिया सभ्य विशिष्ट गोटे कमिशन गठित होता आउ यार चेयरमैन थे प्यूरिटन आईनज्ञ जन ब्राडिस ठीक अच्छे प्यूरिटन आईनज्ञ जन ब्राडिस यार चेयरमैन ठीक अच्छे गृह युद्धर फलाफल कौन थी पचारे तो गृह युद्धर फलाफल था राजा और पार्लियामेंट मध्य उपजुवा कलह अंत घटला निरंकुश राजतंत्र विलोप है स्वेच्छाचारी राजतंत्र अंत है तापर 23 वर्ष युद्ध नाम किपर परिचित बोली पचारि ठीक अच्छे तीन मार्क क्वेश्चन को कमी लिख एमती पॉइंट दे दे कि लिख पांचटी कि छोटी लाइन में लिखा चेस्टा करते मार्क क्वेश्चन लिखुछ अटेम्प्ट करुछ तेबे जे कि 3 मार्क मिलिबो ठीक अच्छे तो प्रथम आम देखा 30 वर्ष युद्ध नाम किपरिचित तो प्रथम पॉइंट मन रख सप्तदश शताब्दी रे यूरोप विभिन्न क्षेत्र यथा राजनैतिक क्षेत्र सामाजिक क्षेत्र आउ अर्थनैतिक क्षेत्र में विभिन्न प्रकार संकट मान देखा मिली तेणु यह संकटमय युग भाव कहते हैं नामित कराई ठीक अच्छे तो 16 शताब्दी मध्य पर्यायर यह दृश्यमान होता यह समय घटी धर्म संस्कार आंदोलन मध्ययुगीय धर्म क्षेत्र में एकता नष्ट होता ख्रिस्टियन धर्म दुई भाग विभक्त होता गोटे प्रोटेस्टेंट आउ गोटे कैथोलिक आम को सर्ट क्वेश्चन पचार जे ख्रिस्टियन धर्म केते भाग विभक्त कौन कौन तो ख्रिस्टियन धर्म केते भाग विभक्त होता दुई भाग गोटे प्रोटेस्टेंट आउ गोटे कैथोलिक ठीक अच्छे तापर कौन है तेणु ख्रिस्टियन धर्म विभाजन जो क्रमगत भाव में गोटे पर गोटे युद्ध अनुष्ठित होता यूरोप जहाँकि यूरोपीय इतिहास को 1560 मसीह 1650 मसीह प्रभावित कर जर्मानी जो युद्ध अनुषित होता ये युद्ध होता प्रत्येक वर्ष ठीक अच्छे युद्ध आ युद्ध खाली होता तो जर्मानी जो युद्ध अनुषित होता से गुड़िक अत्यंत भयंकर आ ध्वंसकारी सब्यस्त होता आ 30 वर्ष युद्ध नाम यहाँ परिचित ठीक अच्छे तापर एठार केवल हत्या लुंठन राज अत्याचार हणाकटा एमती होता समस्त प्रसाद गुड़ी लुंठन करागला आ नगरी गुड़ी को अग्नि संयोग करागला हजार हजार निरीह जनता स्त्री लोक आ छोट पिला मान को हत्या करागला यही युद्ध रे ठीक अच्छे तो परवर्त क्वेश्चन पचारि के समय को पश्चिम यूरोप लौह शताब्दी रूपे बेचना करा जाए बोली पचारि 1560 ख्रीटाब्दर 1660 ख्रीटाब्द पर्यंत यूरोप सर्वत्र धर्म युद्ध लग रही है जहाँकि सामाजिक आउ अर्थनैतिक जीवन उपर विशेष प्रभाव पकड़ ठीक अच्छे आउ ए धनी आउ गरीब उभय असुविधार सम्मुखीन होते तेणु 1560 ख्रीटाब्दर 1600 ख्रीटाब्द पर्यंत समय को पश्चिम यूरोप लौह शताब्दी रूपे विवेचना करा जाए तापर यूरोप अर्थनैतिक संकट केमी ता संपर्क लेख बोली पचार यूरोप अर्थनैतिक संकट संपर्क ठीक अच्छे तो सप्तदश शताब्दी यूरोपीय संकट जो अर्थनैतिक परिस्थिति विपर्जय हो पड़ा ठीक अच्छे तो यूरोपीय राष्ट्रर निरंकुश शासक मैंने अर्थनैतिक संकट सम्मुखीन होगा जा साधारण जदि आम देखा साधारण प्रजा मान सर्वाधिक टिकस भार लदी देते आफल केन्द्रको परवर्त समय विभिन्न राष्ट्र विप्लवान ये संगठित होता ठीक अच्छे अपरपक्ष देखा अगर पक्ष कौन होता सप्तदश शताब्दी सामंतवादर पूंजीवादी व्यवस्था को परिवर्तन फल पूंजीपति मैंने शासन व्यवस्था हस्तक्षेप करने को लगे आ जमीदार मान शोषण शिकार हो प्रजा मैंने आर्थिक संकट सम्मुखीन होते तो परवर्त क्वेश्चन पचारि यूरोप सामाजिक संकट केमी थी ता संपर्क लिखापी पड़ो तो सप्तदश शताब्दी यूरोपीय संकटमय समाज में ये समय जो देखा सप्तदश शताब्दी यूरोपीय संकट समय सामाजिक वैषम्य गोटे बहुत ही गुरुत्वपूर्ण थी तो सामंत तथा सामंत श्रेणी आउ धर्मजाजक गोष्ठी समस्त प्रकार सुविधा सुजोग उपभोग करुवा बेले साधारण प्रजा आउ कृषक मैंने समस्त प्रकार सुविधा वंचित होते यही प्रकार सामाजिक वैषम्य नीति विरोध में शिक्षक मध्यवित्त गोष्ठी तथा बुर्जुआ श्रेणी लोक मैंने स्वर उत्तोलन करते अंपक्ष देखा बणिकवाद आउ उपनिवेशवाद प्रतिष्ठा जो समाज में कृतदास परंपरा
वृद्धि पाइला आ समस्त प्रकार मौलिक सुविधा वंचित होते क्रीत दास गोष्ठी मैंने ठीक अच्छे ये सामाजिक बैषम्य विरोध में यूरोप विभिन्न राष्ट्र परवर्त समय विप्लव गुड़िक संगठित होता ठीक अच्छे तो बहुत ही इम्पोर्टेंट अटे सामाजिक संकट यूरोप रही है राजनैतिक संकट संपर्क पचार क्वेश्चन ठीक अच्छे यूरोप जदि आम देखा सप्तदश शताब्दी में यूरोपीय राष्ट्र मानक निरंकुश तथा स्वेच्छाचारी राजतंत्र प्रतिष्ठित था ठीक अच्छे देश देश मध्य औपनिवेशिक प्रतिद्वंदिता परवर्त समय यूरोप गोटे संकटजनक परिस्थिति सृष्टि करथिला आ निजस्व धर्मर प्रसार करिबा पाई देश देश मध्य प्रतिद्वंदिता लागि रहिथिला ठीक अच्छे निजस्व धर्मर प्रचार प्रसार करिबा पाई देश देश मध्य प्रतिद्वंदिता चलीथिला आ कैथोलिक संप्रदाय आ प्रोटेस्टेंट संप्रदाय मध्य सर्वदा राजनैतिक विवाद सृष्टि होता आ परवर्ती समय इंग्लैंड स्पेन फ्रांस ऑस्ट्रिया आदि यूरोपीय राष्ट्र मानक राजनैतिक संकट देखा देखा ठीक अच्छे बहुत ही इम्पोर्टेंट तापर पचार यूरोपीय संकट में 300 वर्ष युद्ध गुरुत्व लेख बोली पचार ठीक अच्छे तो सप्तदश शताब्दी में 300 वर्ष युद्ध गोटे मुख्य भूमिका ग्रहण करता यह युद्ध मुख्य कारण थी स्पेन तो 300 वर्ष युद्ध यहाँ कितने शताब्दी में होता सप्तदश शताब्दी तो यही युद्ध मुख्य कारण थी स्पेन रो हाबस वर्ग राजवंश आ फ्रांस रो बुर्बो राजवंश रो विवाद ठीक अच्छे बहुत ही इम्पोर्टेंट यही युद्ध मुख्य कारण कौन थी स्पेन रो हाबस वर्ग राजवंश आ फ्रांस रो बुर्बो राजवंश रो विवाद ठीक अच्छे तो आ गोटे पक्ष देखा 300 वर्ष युद्ध रो कारण कौन थी कैथोलिक आ प्रोटेस्टेंट मानक धार्मिक विद्वेष यही युद्ध अन्यतम कारण अटे गोटे कारण अटे तापर रोमियो कैथोलिक मैंने प्रोटेस्टेंट मानक अकथनीय अत्याचार करुले ठीक अच्छे तापर फ्रांस आउ स्पेन जर्मानी उपरे निजर अधिकार सब्यस्त करने युद्ध में अवतीर्ण होते आउ राष्ट्र युद्ध में सामिल होते ठीक अच्छे तो यहीटा हूँ लंग क्वेश्चन 300 वर्ष युद्ध कारण आ फलाफल पचार तो ये संपर्क में लिखापी पड़ ठीक अच्छे तो फास्ट पैराग्राफ रे कौन लिखापी पड़ 1618 स्पेन आउ जर्मानी मध्य धर्मजुद्ध आरंभ हो 1648 ख्रीटाब्द पर्यंत चली जार नाम थी 300 वर्ष युद्ध ठीक अच्छे तो 300 वर्ष युद्ध केवे आरंभ होता 1618 वर्ष पर्यंत चली 300 वर्ष युद्ध स्पेन आउ जर्मानी मध्य धर्मजुद्ध आरंभ होता ठीक अच्छे यहीटा को ही कहा जाए 300 वर्ष युद्ध धर्मजुद्धर सर्वप्रथम युद्ध हूँ 300 वर्ष युद्ध जोटा कि 1618 होता 1648 ख्रीटाब्दी यह कैथोलिक आउ प्रोटेस्टेंट मध्य धर्मांधता आउ धार्मिक असहिष्णुता सगर उपर तरंगायित हो विच्छुरित भाव प्रसारित होता हेले ठीक यार परवर्त मुहूर्त जर्मानी संविधानिक समस्या उद्रेक होता जहाँकि अंतर्जातीय समस्या परिणत होगा फल लोके धर्मजुद्ध को भूली जाए राजनैतिक कलह लिप्त रही थे तापर नेक्स्ट पैराग्राफ कौन कर 300 वर्ष युद्धर दुईट पार्श्व था गोटे कौन कौन थी दुईट पार्श्व था तो बाम भाग में जर्मानी सभ्य मैंने कृषक मानू युद्ध क्षेत्र को बांटि नहीं थे डाण पार्श्व हिंस पशुतुल्य दानव मानक उपाख्यान सदृश युद्ध था ठीक अच्छे 1618 ख्रीटाब्दी युद्ध होगा जर्मानी केतेक अंचल कालुभेनियो मानक लुथेरियो मानव विताड़ित हेले मध्य साधारण भाव पवित्र रोमियो साम्राज्य कैथोलिक प्रोटेस्टेंट मानक मध्य संतुलन रही विशेष धरण गंडगोल हो नाला किंतु बोहेमियारे हान्सबर्ग कैथोलिक शासन चलुला 1618 ख्रीटाब्दी प्रोटेस्टेंट विद्रोह मैंने जिते बेले बोहेमिया उपरी आक्रमण कले जर्मानी कैथोलिक मैंने से भयंकर भाव प्रति आक्रमण करते से भी आक्रमण करते तो कैथोलिक मैंने प्रोटेस्टेंट मानक उभय बोहेमिया एवं जर्मानी आक्रमण करते से ऑस्ट्रिया आर्कड्यूक तथा हंगेरी राजा फर्डिनांड द्वितीय जी कि 1619 ख्रीटाब्दर 1618
37 ख्रीष्टाब्द पर्यंत नेतृत्व प्रदान करते पवित्र रोमियो सम्राट एवं गोटे जर्मानी कैथोलिक संघ मिलित भाव में युद्ध कर एक दशंधि मध्य प्रोटेस्टान मानक जर्मानी मूल पोछ कर अति निकटतर होता बेले फर्डिनांड द्वितीय स्वार्थपर हो जाते अस्ट्रे हंगेरिय राज्य को आहरी शक्तिशाली करने से कौन करते बोहेमिया प्रत्यक्ष शासन प्रतिष्ठा करते धूली धूसरित हो पड़ा रोमियो साम्राज्यर जश गौरव को फेर एने से यथासम्भव चेष्टा करते नेक्स्ट पैराग्राफ लिखे स्वीडेन रे लुथेरियो राजा गुस्ताभस डेलफस 1630 ख्रीष्टाब्दे प्रोटेस्टान मानक हृत गौरव फेर आने जर्मानी को यात्रा करते अनेक कैथोलिक राजा स्वागत करते से माने धार्मिक संतुलन और शांति प्रतिष्ठा कामना करुले प्रोटेस्टान मैंने फर्डिनांड द्वितीय निकट समर्पण करने को चाह न ठीक अच्छे सेते बेले गिर्जारे जड़े धर्मजाजक फ्रांस को शासन करुले सेते बेले ऑस्ट्रिया रो हांसबर्ग शासकों पक्षर स्पेन रो हांसबर्ग हांसबर्ग सरकार जर्मानी विरोध में युद्ध करुले आ फ्रांस रो धर्मजाजक शासक रिचेल्यू तांको देश को तीन दिगर हाब्सबर्ग मान घेरी रही जिते मूल्य देवाक पड़ी ले मध्य विरोध करने निश्चित थिले आईपरी गोटे समय रे गुस्ताभस डेलफस को सैन्य बाहिनी हाब्सबर्ग मानक मूलोत्पाटन करने युद्ध चल 1632 ख्रीष्टाब्दे स्वीडेन राजा मृत्युवरण करने जर्मानी युद्ध करुवा बाकी सैन्य मान को अत्यधिक परिमाण में साय कर एकम्र विकल्प फ्रांस निकटने यहाँ रही आ 1639 ख्रीष्टाब्दे फरासी सैन्य बाहिनी प्रत्यक्ष रूप से स्वदेशीय सैन्य बाहिनी पक्षर निज देश सैन्य बाहिनी पक्षर युद्ध में प्रवेश कले ठीक अच्छे तापर स्वीडेन आउ फ्रांस रो युद्ध ऑस्ट्रिया आउ स्पेन विरोध में 1848 पर्यंत एमती जर्मानी रो अधिकांश अंचल रणांगन रेटा परिणत होता ठीक अच्छे तो युद्ध फल जनसाधारण अवस्था अत्यंत शोचनीय हो पड़ा जर्मानी रे शांति भंग सहित अनेक जनजीवन अस्त व्यस्त हो पड़ा विभिन्न देशर मिलित बाहिनी जर्मानी अनेक नगरी को अधिकार कर नहीं आई नगरी गुड़ी पोड़ी छारखार कर ठीक अच्छे साधारण जदि आम देखा साधारण जनता विदेशी सैन्य मैंने अकथन अत्याचार देते आगर गुड़ी लुटपाट कर समय रे महामारी रोग जर्मानी व्यापी था ठीक अच्छे तो क्यों महामारी रोग प्लेग रोग आक्रमणकारी जल्लाद मान हाथ में हजार हजार संख्यार लोक मरुले प्लेग रोग परिशेष शांति स्थापन पर 1648 ख्रीष्टाब्दे उभय पक्ष मध्य वेस्टफालिया शांति राजीनामा स्वाक्षरित होता तो आमको क्वेश्चन पचार वेस्टफालिया स्वाक्षरित तो केवे होता वेस्टफालिया तो 300 वर्ष युद्ध परवर्त समय होता वेस्टफालिया शांति राजीनामा स्वाक्षरित होता के 1648 ख्रीष्टाब्दे ठीक अच्छे तो 300 वर्ष युद्ध अवसान घटाई 1648 ख्रीष्टाब्दे वेस्टफालिया शांति राजीनामा वेस्टफालिया शांति राजीनामा 300 वर्ष युद्ध अवसान को घटाई थिला ठीक अच्छे ताद्वारा ही बंद हो पारी 300 वर्ष युद्ध ठीक अच्छे तो जदि हम देखा वेस्टफालिया शांति राजीनामा कौन सी व्यक्ति मृत्यु को न्यायसंगत बोली प्रमाणित करिवारे विफल होता तो यह सत्वे यही राजीनामा यूरोपीय इतिहास गोटे ग्रहणजोग्य जुगंतकारी घटना हो पारिछे ठीक अच्छे बहुत ही इम्पोर्टेंट अटे तो भिडियोटी केमती लगे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जनइबो भिडियो को लाइक गोटे करने भूलना ना सांग मानक सेयार करने भूल लाइक और सेयार मैक्सीम मैक्सीम होगा दरकार आमर सर्वप्रथम इनफर्मेशन पाया चाहते टेलीग्राम चैनल में जॉइन हो टेलीग्राम ठीक अच्छे भिडियो तलपटे लिंक मिल जाव ठीक अच्छे नचे लिंक को सर्च कर प्रेप लर्न वन सर्च कर ठीक अच्छे कौन कर टेलीग्राम सर्च बारे प्रेप लर्न
प्रेप लैब वन सर्च कर आसीज सुबर्तन परवर्त समय आम आहरी करवा सुबर्तन एति थैंक यू सो मच।